अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। भाई रात को हमने इसको गेट चेंज कर दिया था और टेम्परेरी तौर पे लकड़ी लगाई हुई थी। तो फ़िलहाल आज हम करेंगे इसको कलर, क्योंकि अगर बारिश होगी और पानी यहाँ पे इस केज के ऊपर आता है तो ये ख़राब हो सकता है, तो इसलिए इस पर कलर कर देंगे। बटेर चेक कर लेते हैं भाई, बटेर के अंडे पड़े हुए और गर्मी का टाइम है तो इस वजह से बटेर सारे टोकरी के अंदर गए हुए हैं, तो इनको भी नहीं छेड़ेंगे। तो फ़िलहाल यार स्टार्ट करते हैं कलर। इस पूरे गेट को कर देंगे कलर वही लाइट ग्रीन करेंगे। वैसे तो येलो किया हुआ पूरे केज के ऊपर इतना मज़ा नहीं कर रहा, लेकिन जो ग्रीन कलर है वो काफ़ी ज़्यादा उठता है कलर, तो इसलिए इसके ऊपर भी हम कलर करेंगे ग्रीन। चलें स्टार्ट करते हैं भाई कलर करना। माशाल्लाह कलर हो गया है कंप्लीट और साथ ही साथ खुश्क भी हो गया है। तो एक बार चेक कर लेते हैं। बाकी दाना डालने वाला हुआ है। अच्छा, ये जो पानी है इसमें भाई कैल्शियम डाला हुआ है, इतना गंदा नहीं लग रहा है। कैल्शियम का पानी डाला हुआ है, इस वजह से ये ऐसा लग रहा है। और दाना डाल देते हैं भाई बटेरों को, ताकि वो खाना भी खा लें। एक साथ ही इनको फिर बंद कर देते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाजमी लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट तक। तब तक के लिए भाई अल्लाह हाफिज़।